अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप कैसे हैं। आज मैं आपके लिए एक ऐसी हर्बल टिप लेकर आई हूँ, आपसे शेयर कर रही हूँ। जिनके खांसी बहुत होती है, सीने में बलगम बहुत जम जाता है, निकलता नहीं है, कफ बहुत ज़्यादा होता है और इतनी एंटीबायोटिक दवा खाने के बावजूद उनका सीने से बलगम नहीं निकलता। तो उनके लिए मैं टिप लेके आई हूँ और इंशाल्लाह देखिएगा ऐसा ऐसा बलगम निकलेगा, बहुत ज़्यादा बलगम निकलेगा इस कहवे को पीने से। तो मैं ये कहवा बनाने जा रही हूँ। ये अजवाइन है और ये है नमक, ये शहद और ये है पानी। ठीक है, पानी सबसे पहले इसके लिए कहवा बनाने के लिए मैं पानी चढ़ाती हूँ चूल्हे पर। अच्छा, और ये जो अजवाइन है, ये बस एक चम्मच अजवाइन इस कहवे में डालना है। अब ये जो है पक रहा है, ये पक जाए ज़रा, इसका कलर चेंज हो जाए ज़रा, फिर मैं आपको बताती हूँ। हाँ देखिए, ये इसका कहवे का कलर जो है चेंज हो गया है और ये हम इसको अंदर छान लेते हैं। बस चूल्हा बंद कर दूँ अंदर। अच्छा, अब इसके अंदर शहद डाल दें। ये 1 चम्मच शहद जाएगा इसके अंदर। ये 1 चम्मच शहद। और अच्छा, जिनको हाई ब्लड प्रेशर है वो नमक ना डालें, और जिनको नहीं है वो थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, इतना सा नमक डालेंगे। इंशाअल्लाह देखिएगा बलगम ऐसा निकलेगा, अंदर से बलगम इस कदर उखड़ के निकलेगा। ये जो है कहवा है, ये बड़े भी पी सकते हैं, बच्चों को भी पिला सकते हैं। तो आप ये कहवा जो है ये कफ के लिए है। इंशाअल्लाह बहुत आराम आएगा और बुखार भी चढ़ जाता है। बलगमी खांसी जो होती है, बलगमी खांसी की वजह से बुखार भी आ जाता है। तो ये आपका जो है कफ निकल जाएगा और जो जकड़ा हुआ सीना है वो बिल्कुल आपका सीना साफ हो जाएगा और आपको दवा खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।